अस्सलाम वालेकुम। आज हमारे पास गाड़ी आई है होंडा एन वैगन। ये आगे से एक्सीडेंट हुई है, ये आपको दिखाते हैं एक साइड से। देखें इधर से इसका व्हील भी अंदर चला गया और ये इसका कंडेंसर रेडिएटर भी अंदर चला गया है। ये गाड़ रही है अंदर से, ये देखें ये लगी हुई है, ये भी अंदर चली गई है। और नीचे से इसका गियर भी टूट गया है, वो भी आपको साथ साथ दिखाते हैं। देखें बाकी आपको खोल के चेक करवाते हैं कौन कौन सी चीज़ बीच में से हो डैमेज है। लाल पत्ते कई लाल और निशान आ गए लाल पत्ते। ये हमने इसकी आधी फिटिंग खोल ली है। इसका गेट टूटा हुआ। बाकी आपको इंशाल्लाह साथ साथ बताते जाएंगे। कुछ फिटिंग खुल गई है, कुछ रह गई है।
ये हमने इसका इंजन डाउन कर लिया है, बस अब इसे बाहर निकालने लगे हैं। ये हमने इसका होंडा का इंजन निकाल लिया है। ये इसका सामान निकला, जो सा टायर इसका टेढ़ा था, ये इसका शाफ्ट खराब है, इधर से गंड है, और ये इसका रेडिएटर भी नहीं करेगा, ये टूट गया नीचे से। बाकी ये इसका गियर भी टूटा हुआ है नीचे से, जिसकी वजह से हमने इंजन निकाला पूरा। ये देखें, और उसकी ये कंघी भी बीच में से टूटी हुई निकली है, ये देखिए।